सबसे पहले साउंड इफेक्ट सुनिए, फिर ये, फिर ये। तो दोस्तों साउंड इफेक्ट आप भी यूज कर सकते हैं। मेरे पास बहुत सारा कमेंट आता है कि ये जो साउंड इफेक्ट है कहाँ से ले, तो मैं आज आपको बताऊंगा कि साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें जिससे कॉपीराइट ना आए या चैनल के मोनेटाइजेशन में कोई दिक्कत ना हो। फ्री में कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ये बहुत काम का होने वाला है। उससे पहले आप वीडियो को सेव कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है, देन यहाँ पे सर्च करना है माई स्टैंड। फिर ये पहली वाली वेबसाइट पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे, जैसे मैं प्ले करके देखता हूँ। ये वाला हो गया, बहुत सारे हैं जो भी आप चाहिए। अंगेन गात्रम नयने और आपको कोई भी अगर सर्च करना है तो सर्च भी कर सकते हैं। जैसे हम क्लिक का साउंड चाहिए हमको, तो यहाँ पे क्लिक लिख देंगे और सर्च वाले पे क्लिक कर देंगे। जैसे कि माउस क्लिक का साउंड मिल गया। इसको आसानी से डाउनलोड भी कर सकते हैं फ्री में। डाउनलोड करने के लिए सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है और नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ डाउनलोड MP3 क्लिक करना है। डाउनलोड हो गया है, ठीक है। ओपन पे क्लिक करेंगे, ये आपकी फाइल में सेव हो जाएगा। यहाँ पे आप प्ले करके देख सकते हैं। फाइल में देखने के लिए सिंपली आ जाना बैक। यहाँ पे आपको फाइल को ओपन करना है। फाइल में सबसे ऊपर डाउनलोड पे जाना है। यहाँ पे डाउनलोड में आपको सबसे ऊपर मिल जाएगा माउस क्लिक का। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें।